हेलो, प्लीज स्टॉप स्नोरिंग। स्टॉप स्नोरिंग प्लीज। प्लीज स्टॉप स्नोरिंग। क्या हुआ? अब ये स्नोरिंग का मतलब क्या होता है? स्नोरिंग मीन्स खर्राटे लेना। यू आर स्नोरिंग वाइल स्लीपिंग। आप सोते वक्त खर्राटे ले रहे थे। अच्छा, स्नोरिंग का मतलब खर्राटे लेना होता है। तो चलो अब ये भी बता दो, स्नोरिंग के तीनों फॉर्म्स क्या हैं? स्नोरिंग बना है स्नोर वर्ड से, SNORE। स्नोर मतलब खराटे लेना। स्नोर का फर्स्ट फॉर्म है स्नोर, सेकंड है स्नोड, थर्ड है स्नोड। स्नोर, स्नोड, स्नोड। और आप ऐसे ही डेली बेसिस पे इंग्लिश सीखने के लिए लाइक कीजिए इस वीडियो को और सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। थैंक यू।